हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल यूपीएससी क्यूबर में। आज हम सीखने जा रहे हैं 2x2 रूबिक क्यूब 5 सेकंड में कैसे सॉल्व करें। पहले हम देखते हैं किससे हम किसको डिनोट करते हैं। इसमें 2 लेयर होते हैं, ठीक है। अब ये देखिए, ये सारे कॉर्नर पीसेज होते हैं। तो ये सारे 1 2 3 4 5 6 7 8 कॉर्नर पीसेज हमारे होते हैं ये, ठीक है। इसमें कोई एच पीसेज नहीं होता है, जैसे हम 3x3 में देखते थे एच पीसेज, इसमें नहीं होता है। मतलब हम देखते हैं किससे हम किसको डिनोट करते हैं। आर से राइट, आर को नीचे करेंगे तो आर प्राइम, एल से लेफ्ट, एल को ऊपर करेंगे तो एल प्राइम, यू से अपर, अपर को इस तरफ करेंगे तो यू प्राइम, डी से डाउन, डी को इस तरफ डी प्राइम, बी से बैक, बैक को इस तरफ बी प्राइम, एफ से फ्रंट, एफ को इस तरफ एफ प्राइम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं 2x2 रूबिक क्यूब कैसे सॉल्व करें। पहले इसको हम एक्सटेम्बल कर लेते हैं, फिर हम सीखते हैं। तो चलिए पहले हम क्या करेंगे, पहले हम फर्स्ट लेयर सॉल्व करेंगे, फिर हम सेकेंड लेयर सॉल्व करेंगे। फर्स्ट लेयर में ये देखिए, ये कौन सा कलर है, हम वाइट से स्टार्ट करते हैं। वाइट, ऑरेंज, ब्लू। तो हम नेक्स्ट देखेंगे कि वाइट एंड ये ब्लू, वाइट एंड ब्लू कहाँ है। ये रहा, ये ऊपर में है तो इसको हम ना नीचे में ले आएंगे। ये रहा, ये देखिए, जिसको हमें इस कॉर्नर पे सेट करना है। ये लेफ्ट साइड मूव कर रखा है, आप देखेंगे ये लेफ्ट साइड मूव कर रखा है। ये लेफ्ट साइड अगर मूव कर रखा हुआ तो इसको हम लेफ्ट साइड घुमा के राइट साइड को नीचे करेंगे। फिर ये वाइट इस तरफ है, अब देखेंगे वाइट इस तरफ है, वाइट को इस तरफ से इसे मैच करना है। ये मैच हो गया, फिर ऊपर कर दीजिए। अब क्या है, वाइट एंड रेड। तो वाइट रेड कहाँ पे है, ये रहा, वाइट एंड रेड। तो ये लेफ्ट साइड मूव कर रहा है तो इसको हम लेफ्ट साइड मूव करके इस तरफ इस कॉर्नर पे सेट करना है तो इसको नीचे कर देंगे और इसको फिर मैच कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से, आप इसको ऊपर कर देंगे, ये भी मैच हो गया। अब देखिए ये ना हमारा वाइट नीचे है, अब देखेंगे ये वाइट नीचे है तो पहले इसको हमें ना फ्रंट पे लाना होता है। अगर ये फ्रंट में आ गया तभी सॉल्व होगा। इसको हम ना नीचे करके 2 बार मूव करेंगे, ऐसे कर देंगे तो ये ना हमारा फ्रंट में आ जाएगा। ये देखिए, ये हमारा फ्रंट में आ गया। इसको यहाँ पे सेट करना, ये राइट साइड मूव कर रखा है, इसको राइट साइड मूव कर रखा है तो इसको राइट साइड घुमाएंगे और लेफ्ट साइड के कॉर्नर पे सेट करना है तो लेफ्ट साइड के कॉर्नर को नीचे और इस तरीके से मिला देंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारा फर्स्ट लेयर बहुत आसानी से सॉल्व हो चुका है। फर्स्ट लेयर, अब हम बढ़ते सेकेंड लेयर की तरफ। सेकेंड लेयर कैसे सॉल्व करें, ये देखिए, वाइट के हमेशा अपोजिट क्या होता है, येलो। तो वाइट के अपोजिट येलो, तो येलो, ऑरेंज एंड ब्लू, ये एक कॉर्नर है। अब नेक्स्ट देखते हैं कि यहाँ पे क्या आएगा, ऑरेंज, ब्लू, ऑरेंज, ग्रीन एंड येलो, मैच नहीं कर रही। एक मिनट, ये देखिए, ये अपने ना सही जगह पे है, ये ना अपने सही जगह पे फिट है ये, ठीक है। तो जो हमारे सही जगह पे है उसको हम लेफ्ट साइड में रखेंगे और ये एकदम लगाएंगे, आर यू आर एफ, आर यू, आर को 2 टाइम्स, आर यू आर एफ, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आर को ऊपर, आप देख सकते हैं, आर को ऊपर, यू को इस तरफ, आर को नीचे, यू को इस तरफ, आर को नीचे, एफ से फ्रंट, आर को 2 टाइम्स, यू, आर को नीचे, यू को इस तरफ, आर को ऊपर, यू को इस तरफ, आर को नीचे और एफ से फ्रंट। अब देख सकते हैं एफ से फ्रंट, ये देखिए। तो आप देखेंगे कि
ये देखिए ये मैच किया हूँ, ये मैच कर रहा है। ये देखिए ये ना दो कॉर्नर हमारा मैच कर रहा है। ये देखिए ये दो कॉर्नर अपने सही जगह पे फिट आ चुका है, ये दो कॉर्नर अपने सही जगह पे आ गया। तो हम क्या करेंगे, जो दो सही जगह पे है उसे हम लेफ्ट साइड में रखेंगे, फिर यही एल्गोरिदम फिर से लगाएंगे। ठीक है, फिर से लगाते हैं। आर को ऊपर, यू को इस तरफ, आर को नीचे, यू को इस तरफ, आर को नीचे, एफ से फ्रंट, आर को 2 टाइम्स ऊपर, यू से इस तरफ, आर को नीचे, यू को इस तरफ, आर को ऊपर, यू को इस तरफ, आर को नीचे, एफ से फ्रंट। ये देखिए, तो आप देखेंगे कि हमारे जितने भी कॉर्नर है ना वो अपने सही जगह पे फिट हो गए हैं। ये देखिए ये कौन सा कलर है, ब्लू, ऑरेंज, येलो। ब्लू ऊपर में ऑरेंज जाएगा, इस तरफ ऑरेंज आएगा, ऊपर में येलो जाएगा। ये भी सही जगह पे है। रेड, ब्लू, येलो, रेड, ब्लू, येलो, ये भी सही जगह पे है। रेड, ग्रीन, येलो, रेड, ग्रीन, येलो, ये भी सही जगह पे है। ऑरेंज, ग्रीन, येलो, ये भी सही जगह पे। अब बस रहता है लास्ट स्टेप। लास्ट स्टेप क्या होता है, बस 4 RD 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 करना होता है। आप कहीं से भी पकड़ेंगे इस तरीके से, आर को नीचे करेंगे, डी को इस तरफ, आर को ऊपर, डी को इस तरफ। ठीक है, देखिए आप आर को नीचे, डी से डाउन, आर को ऊपर, डी को इस तरफ। अब जब देखिए ये येलो ऊपर आ गया ना, तो ये मतलब ये वाइट के अपोजिट हो क्या होता है, येलो। तो ये सही जगह पे आ चुका है। इसको ना पीछे कर देंगे, ये सॉल्व हो गया। अब इसको सॉल्व करेंगे, आर डी, आर को नीचे, डी को पीछे, आर को ऊपर, डी को इस तरफ। ये भी सॉल्व हो, ये भी देखिए येलो आ गया। फिर इसको पीछे कर देंगे, आर डी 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 आर डी। ये देखिए येलो ऊपर आ गया, मतलब ये भी अपनी सही जगह पे आ गया। नीचे इस तरफ से मूव करेंगे, अब जो नहीं सॉल्व उसको फ्रंट में ले आएंगे, आर डी आर डी आर डी आर डी आर डी आर डी डी आर डी। ये देखिए ये हमारा 2x2 रूबिक क्यूब सॉल्व हो चुका है। आप भी इस तरीके से 2x2 रूबिक क्यूब सॉल्व कर सकते हैं। इस फॉर्मूले को प्रैक्टिस कीजिए, आप 10 सेकेंड 12 सेकेंड के अंदर में 2x2 रूबिक क्यूब आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पैटर्न के साथ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।